हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ये सुपर कूल रिमोट कंट्रोल सिटी। बस टॉय बॉक्स के अंदर मिलती है एक बड़ी ऑरेंज सिटी बस जो एक स्टाइलिश रिमोट कंट्रोलर के साथ आती है। बस का डिजाइन काफी रियलिस्टिक है, डोर्स ओपन होते हैं और अंदर एलईडी लाइट्स भी जलती हैं। बिल्ड क्वालिटी भी काफी स्ट्रॉन्ग लग रही है, साथ में रिचार्जेबल बैटरीज भी मिलती हैं, मतलब नॉन स्टॉप फन। अगर आपको ये ऑसम टॉय पसंद आता हो तो लाइक करो।